दोस्तों, हम धरती पे आवाजें सुन सकते हैं और ये इस वजह से होता है कि यहाँ वैक्यूम नहीं है। स्पेस में वैक्यूम होने की वजह से हमें आवाजें नहीं सुनाई देती। लेकिन साइंटिस्ट ने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स या प्लाज्मा वेव्स को स्टडी करके उन्हें ऑडिबल रेंज में कन्वर्ट कर दिया है। तो आइए सुनते हैं हमारे सोलार सिस्टम में मौजूद पहला ग्रह मरकरी की आवाज। अच्छे रिजल्ट्स के लिए कृपया हेडफोन का इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ। नमस्कार।